हाय फ्रेंड्स, मैं हूं सुभाषिष। स्वागत करता हूं मेरे चैनल सुबो टेक में। आ गया हूं और एक शानदार नया वीडियो में। ये है एनजेड की तरफ से M9 मॉडल का एक पोर्टेबल ब्लूटूथ स्पीकर। इसके पहले भी एनजेड की 2 वीडियो अपलोड किया हूं, देख सकते हैं। वो है M3 एंड इसके बाद M5 एंड इसके बाद आ गया है M9 मॉडल लेकर। तो इस वीडियो में मैं इसका अनबॉक्सिंग करूँगा एंड इसका जो स्पेसिफिकेशन उसके बारे में थोड़ा कुछ बोलूँगा एंड इसका जो साउंड टेस्ट है वो भी करके दिखाऊंगा। तो चलिए बिना किसी देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये है इसका बॉक्स। इसका ऊपर इसका मॉडल नंबर दिया हुआ है M9 मॉडल का। तो इस तरफ देख सकते हैं इसका थोड़ा बहुत कुछ स्पेसिफिकेशन दिया हुआ है। तो स्पेसिफिकेशन ऑलमोस्ट सेम ही है। तो सिर्फ मॉडल नंबर चेंज है एंड इसका मॉडल चेंज है। लगभग वर्किंग टाइम 4 आवर्स की देता ही है। इसका भी 5 वाट की एक स्पीकर दिया हुआ है एंड ब्लूटूथ रेंज सेम ही है एंड इसका जो फ्रीक्वेंसी एंड बैटरी बैकअप है वो सेम ही है एंड इसका जो कलर वेरिएंट है देख सकते हैं, ये 5 कलर्स में अवेलेबल है। तो चलिए फटाफट अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। तो ये हैंगिंग टूल्स एंड USB केबल दिया हुआ है। तो ये लगभग सभी स्पीकर में रहता ही है। तो ये है मेन स्पीकर। तो ये वाला जो ब्लूटूथ स्पीकर है, तो ये वाला जो M5 मॉडल है, पहले वीडियो दे चुका हूँ, देख सकते हैं। तो इससे डिज़ाइन में थोड़ा बहुत कुछ मिलता है। तो साइज़ में थोड़ा बिग है और डिज़ाइन में लगभग सेम ही है। देख लेते हैं। बैक साइड में दिया हुआ है इसका काफ़ी सारा कंट्रोल बटन, उसमें नहीं दिया था। उसमें सिर्फ पावर बटन दिया था एंड चार्जिंग पोर्ट दिया हुआ था। तो बैक साइड में देख सकते हैं इसका थोड़ा बहुत कंट्रोल बटन दिया हुआ है, पावर बटन एंड मोड बटन एंड प्ले पॉज करने के लिए बटन दिया हुआ है एंड वॉल्यूम अप डाउन करने के लिए बटन दिया हुआ है। एंड इस साइड में दिया हुआ है SD कार्ड स्लॉट, जो कि डायरेक्ट आप लोग SD कार्ड इंसर्ट के भी चला सकते हैं ब्लूटूथ के अलावा भी। इस साइड दिया हुआ है चार्जिंग पोर्ट, माइक्रो USB चार्जिंग पोर्ट दिया हुआ है। तो मेरे हिसाब से C पोर्ट देने से काफ़ी अच्छा होता। तो इतना बजट में ये चलता ही है। तो चलिए पावर ऑन करके देख लेते हैं साउंड क्वालिटी कैसी है, नहीं है। Welcome to MC Music World. Bluetooth mode. There's a ghost inside me. Here we go. साउंड सुनने के बाद मेरे को जो लग रहा है, ये इतना ज़्यादा कॉम्पैक्ट साइज होने के बाद भी इतना ज़्यादा लाउड साउंड प्रोवाइड कर रहा है एंड इसका बेस भी काफ़ी अच्छा ही है एंड ओवरऑल साउंड क्वालिटी अच्छा ही है। आप लोग ज़रूर परचेस कर सकते हैं। मैं इसको लोकल शॉप से ख़रीदा हूँ। मेरे को ये पड़ा लगभग 500 के आसपास। मैं इसका बाय लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप लोग जाकर चेक कीजिए एंड ज़रूर परचेस कर सकते हैं इसको इस बजट में। तो आप लोगों को शायद लोकल शॉप में काफ़ी अच्छा दाम मिल जाएगा। तो ज़रूर एक बार चेक कर लीजिए लोकल शॉप में। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू एंड ऐसी टेक्निकल वीडियो देखने के लिए मेरा चैनल सुबो टेक को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कीजिए। कोई भी सजेशन एंड क्वेश्चन है तो एंड आप लोग किस तरह का टेक्निकल वीडियो देखने चाहते हैं आप लोग ज़रूर कमेंट कीजिए। थैंक यू।